भी जिमना पार्क में रहते हो, बढ़िया चिकन शोरमा और मोमोज खाना चाहते हो तो इस वीडियो को अभी सेव कर लेना। हाँ, मैं बात करूँ भोजपुर वाले रोल्स एंड रोल की, जो कि फेमस है अपने चिकन शोरमा एंड शोरमा रोल के लिए। पर आपको मिलने वाले एकदम फ्रेश चिकन से बनाए हुए इनका जूसी चिकन शोरमा और साथ में इनका शोरमा बर्गर। और इनके पास आपको दिल्ली वालों की जानिए चिकन मोमोज में मिल जाएंगे, जो कि टेस्ट में भी एक नंबर रहते हैं। आप इनके पास आ रहे हो तो इनके चिकन शोरमा और ये चिकन शोरमा बर्गर तो बिल्कुल भी ट्राई मत करना, क्योंकि इन्हें खाने के बाद आपको इनकी लत भी लग सकती है। सब अगर आप इनके पास आ रहे हो ना तो इनका चिकन रोल ट्राई करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि इसका टेस्ट ऐसा रहता है, इनके कस्टमर से ही सुन लो। रोल भी आप खाओगे, रोल भी एक नंबर है और चिकन शोरमा जो है इनका रोल बहुत टेस्टी है।